हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज़ अंकित एंड आज हम करेंगे बिजनेस स्टडीज़ का चैप्टर 1 नेचर एंड पर्पस ऑफ बिजनेस। इस चैप्टर को हम इस वीडियो में पूरा कवर करेंगे। सो हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले हम पढ़ेंगे ह्यूमन एक्टिविटीज़ के बारे में कि वो किस किस तरह की होती है, इकोनॉमिक, नॉन इकोनॉमिक। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी बाइफरकेटेड है बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट में। नाउ इस चैप्टर में एक चीज़ ध्यान रखना कि जब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, बिजनेस पढ़ने जा रहे हैं। बिजनेस किस में होगा, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आएगा। और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, जस्ट इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ समझने के लिए हम ये पढ़ेंगे। तो जैसे जैसे आगे आगे स्टेप बढ़ेंगे हम एक एक चीज़ को छोड़ते जाएंगे जो बिजनेस से रिलेट नहीं करती। जैसे इकोनॉमिक में बिजनेस है, नॉन इकोनॉमिक को सिर्फ हम यहीं पढ़ेंगे, आगे कभी पूरे बिजनेस स्टडीज़ में कहीं नहीं आएगा वो। सबसे पहले हम ह्यूमन एक्टिविटीज़ कंप्लीट करेंगे, इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक। देन हम पढ़ेंगे कॉन्सेप्ट एंड कैरेक्टरिस्टिक्स। बिजनेस स्टडीज़ पढ़ रहे हैं तो बिजनेस का कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे सबसे पहले, देन उसके कैरेक्टरिस्टिक्स, मतलब वो होता कैसा है, बिजनेस कैसा है। देन हम बाइफरकेट करेंगे बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट को, इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। देन फिर यहाँ तक आने के बाद प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट को भी हम हटा देंगे। हमारा पूरा फोकस होगा बिजनेस पे। ऑब्जेक्टिव्स ऑफ बिजनेस क्या क्या है, रोल ऑफ प्रॉफिट इन बिजनेस, बिजनेस के अंदर प्रॉफिट का क्या रोल है हम वो देखेंगे। और हमेशा ध्यान रखना, जहाँ जहाँ प्रॉफिट की बात होगी वहाँ वहाँ रिस्क की बात ज़रूर होगी। तो प्रॉफिट इन बिजनेस, उस प्रॉफिट का रोल क्या है, और बिजनेस में रिस्क कैसे होते हैं, किस तरह के होते हैं, उसके कैरेक्टरिस्टिक्स कैसे हैं वो पढ़ेंगे। देन हम देखेंगे कि बिजनेस एक्टिविटीज़ किस तरह की होती है। जैसे एक ह्यूमन की एक्टिविटीज़ होती हैं उन्हें हम बाइफरकेट कर सकते हैं, वैसे हम बिजनेस एक्टिविटीज़ को भी बाइफरकेट करेंगे इंडस्ट्री में और कॉमर्स में। सो स्टार्टिंग नाउ, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, ये ह्यूमन एक्टिविटीज़ को बाइफरकेट करने के दो तरीके हैं। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आएंगे बिजनेस, प्रोफेशन, एम्प्लॉयमेंट, इन तीनों को हम अच्छे से डिटेल में पढ़ेंगे। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आएंगे रिलीजियस वर्क, सोशल, पेरेंटल और पैट्रियोटिक। अब इन दोनों को अच्छे से समझने के लिए हम इस पर ध्यान देते हैं। नाउ मीनिंग, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ आर दोज बाय विच वी कैन अर्न आवर लाइवलीहुड, मतलब हमारे जीने और रहने के लिए, हम अर्न करने के लिए जो काम करते हैं वो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में आता है। या हम, और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में दोज परफॉर्मेंस मेड आउट ऑफ लव, सिंपैथी, सेंटिमेंट्स और पैट्रियोटिज्म, मतलब देशभक्ति के लिए, प्यार के लिए, किसी दया भाव के लिए, या सेंटिमेंट्स, इमोशंस जुड़े हों उसके लिए करते हैं। तो मतलब इसमें कहीं भी बदले में हमें कुछ नहीं चाहिए, यहाँ पे हमें बदले में कुछ ना कुछ चाहिए, चाहे फिर वो फीस हो, या फिर सैलरी कह सकते हो, या फिर प्रॉफिट कह सकते हो। बट नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में हम जो जो एक्टिविटी करेंगे उसके लिए हमें कुछ नहीं चाहिए, या तो हम वो लव की वजह से कर रहे हैं, सिंपैथी की वजह से, सेंटिमेंट की वजह से, या फिर पैट्रियोटिज्म वगैरह। ठीक है। अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का पर्पस क्या होता है, मोटिव क्या होता है, अर्न मनी एंड क्रिएट वेल्थ। हर एक इकोनॉमिक एक्टिविटी का यही मतलब होता है, या तो पैसे कमाओ या वेल्थ क्रिएट करो। ठीक है। नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ किस लिए होती हैं, सेटिस्फाई सोशल, साइकोलॉजिकल एंड इमोशनल नीड्स, हमारी मन की शांति के लिए होती है ये। ठीक है। इमोशन दबाने के लिए कि हाँ हम किसी के प्रति कुछ कर सकते हैं। नाउ एग्जांपल्स आप आराम से देख सकते हो। आउटकम, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ हम अगर इनपुट करेंगे किसी चीज़ का तो उसका आउटकम होगा, मतलब हम अगर कुछ काम करने के लिए स्टार्ट करेंगे तो आउटपुट में क्या निकलेगा। इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में क्या क्या होता है, या तो प्रोडक्शन निकल के सामने आएगी, मतलब हम इनपुट लगाएंगे, काम करेंगे, मतलब एम्प्लॉयर्स काम करेंगे, प्रोडक्शन निकल के सामने। या फिर डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब एक जगह से दूसरी जगह किसी गुड्स को डिस्ट्रीब्यूट करना भी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, अगर तुम उसके लिए पैसे चार्ज कर रहे हो। एंड कंजम्पशन ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। ना वहीं बात करें नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ का आउटकम क्या निकल के आएगा, मेंटल और साइकोलॉजिकल सेटिस्फैक्शन, जस्ट तुम सेटिस्फाई रहोगे अपने मन में कि हाँ हमने अच्छा काम किया, कुछ भी प्रोडक्शन वगैरह कुछ नहीं होगी। टाइप्स, अब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ में बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट आते हैं जो हम अच्छे से करने वाले हैं आगे, और इसमें रिलीजियस, सोशल, पेरेंटली हमने देख चुके हैं। ना द मेन डिस्टिंक्शन बिटवीन, वेट अ सेकेंड, the main distinction between economic and non-economic activities depend on the basic motive which they are performed, मतलब इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को अगर बाइफरकेट करना है कि हाँ ये इकोनॉमिक एक्टिविटी है या फिर नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, तो उसके लिए सिर्फ ये चेक करना पड़ेगा कि उसका बेसिक मोटिव क्या है। मतलब अगर तुम वो काम जो भी कर रहे हो, जो भी वर्क है तुम्हारा, ठीक है, अगर वो प्रॉफिट के लिए है, या फिर मनी, पैसे के लिए है, या वेल्थ क्रिएट करने के लिए है, ठीक है, तो वो क्या इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाएगी। मतलब तुम्हारा जो बेसिक मोटिव है वो डिफाइन करेगा कि तुम जो एक्टिविटी कर रहे हो वो कौन सी एक्टिविटी है। द सेम एक्टिविटी कैन बी इकोनॉमिक इफ इट रिजल्ट्स इन अर्निंग मनी, एंड कैन बी नॉन इकोनॉमिक इफ द मोटिव इज टू सर्व अदर्स, नॉट ए मॉनिटरी गेन। मतलब अगर तुम्हारा वही कि पैसा कमाना चाहते हो तो इकोनॉमिक एक्टिविटी है, वरना नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी है, चाहे काम सेम हो, जैसे टीचर,
अगर वो पैसे लेके पढ़ा रहा है तो वो इकोनॉमिक एक्टिविटी में कंसीडर करेंगे। अगर वो फ्री में पढ़ा रहा है, कहीं किसी ट्रस्ट में जाता है या फिर किसी लाइब्रेरी में फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ाता है कि हाँ, तो वो नॉन इकोनॉमिक कंसीडर किया जाएगा। ऐसे ही कुक की सर्विसेज, सर्वेंट, हर किसी को हम दो चीज़ों में डिवाइड कर सकते हैं, इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी। बस हमें सिर्फ ये देखना होगा कि वो जो काम कर रहा है या फिर वो जो एक्टिविटी हो रही है उसका बेसिक मोटिव क्या है करने का, उसके पीछे क्या चाहता क्या है वो जो भी कोई काम कर रहा है उस। ठीक है नाउ, ये तो हो गई इकोनॉमिक एंड नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की बात। अब बात करते हैं कॉन्सेप्ट एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस। पहले कॉन्सेप्ट पे ध्यान देते हैं। बिजनेस में भी डिफाइंड, ओके, जो मैं हाईलाइट कर रहा हूँ अगर तुम वो लिख सको तो तुम्हारे नोट्स साथ साथ बन जाएंगे। बिजनेस में बी डिफाइंड एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी इन्वॉल्विंग द परचेज, प्रोडक्शन एंड और सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद द मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट बाय सेटिस्फाइंग ह्यूमन नीड्स इन सोसाइटी। ओके, मैं कुछ ज़्यादा तेज बोल गया। अब इस डेफिनेशन को बाइफरकेट करते हैं। बिजनेस में भी डिफाइंड, बिजनेस किस तरह डिफाइंड होगा? एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। इकोनॉमिक एक्टिविटी हमने देख ली, जो भी पैसे और प्रॉफिट के लिए काम किया जाता है वो बिजनेस में होगा। ठीक है, इन्वॉल्विंग क्या क्या इन्वॉल्व करता है? इन्वॉल्विंग द परचेज, प्रोडक्शन एंड और सेल ऑफ गुड्स। ये वो सारे काम है जो इकोनॉमिक एक्टिविटी की आउटकम निकल के आते हैं। परचेज, प्रोडक्शन एंड और सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज। तो ये नहीं है कि सिर्फ गुड्स, मतलब क्या कहते हैं, गुड्स का लेन देन होगा, सर्विस भी प्रोवाइड कर सकता है। ठीक है, चाहे वो टीचर की सर्विसेज हो, सर्वेंट की सर्विसेज हो। ठीक है, विद ए मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट, विद ए मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट। जब इकोनॉमिक एक्टिविटी हो ही गई तो अर्निंग प्रॉफिट तो होगा ही होगा। ठीक है, बाय सेटिस्फाइंग ह्यूमन नीड्स इन द सोसाइटी। किस तरह से अर्न प्रॉफिट करेगा? सेटिस्फाई करेगा ह्यूमन नीड्स को जो सोसाइटी में रहते हैं। नाउ अब अगर पूरा दोबारा से पढ़ें तो बिजनेस में भी डिफाइंड एज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी इन्वॉल्विंग द परचेज, प्रोडक्शन एंड और सेल ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज विद ए मोटिव ऑफ अर्निंग प्रॉफिट बाय सेटिस्फाइंग ह्यूमन नीड्स इन सोसाइटी। दैट्स इट। नाउ अब कुछ डेफिनेशंस होती है कि हाँ भाई किसी अच्छे खासे लेखक ने या राइटर ने लिखी है, तो इनको तुम अपनी मर्जी से देखना चाहो तो हर बुक में मिल जाएंगी ये। तुम्हें बस एक डेफिनेशन याद होनी चाहिए ताकि एग्जाम में तुम प्रॉपर लिख सको। अब बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स एंड फीचर्स ऑफ बिजनेस की। कैरेक्टरिस्टिक मतलब वो है कैसा, फीचर्स मतलब विशेषताएं। दोनों को एक ही उसमें दिखा रखा है ना। वैसे कुछ तो हम इसकी डेफिनेशन से ही देख सकते हैं कि हाँ बिजनेस कैसा है। बिजनेस इकोनॉमिक एक्टिविटी है, किस चीज़ में डील करता है? परचेज, प्रोडक्शन एंड सेल में डील करता है। किस उसमें डील करेगा? गुड्स एंड सर्विसेज में डील करेगा। किस लिए डील करेगा? प्रॉफिट अर्निंग में। और मैंने अभी अभी जस्ट बताया था कि प्रॉफिट जहाँ जहाँ आएगा वहाँ रिस्क आएगा। ठीक है, तो कुछ फीचर्स और कैरेक्टरिस्टिक्स तो हम सिर्फ डेफिनेशन देख के ही कर सकते हैं, बट फिर भी एक बार देख लेते हैं। नाउ हमारा फर्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। ठीक है, बिजनेस इज कंसीडर्ड टू बी एन इकोनॉमिक एक्टिविटी। हाँ, क्यों होता है वो बिजनेस इकोनॉमिक एक्टिविटी, क्यों कंसीडर किया जाता है? क्योंकि हम अर्निंग के लिए करते हैं, हम ऐसे फ्री ऑफ कॉस्ट या फिर कोई नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी जैसे रिलीजियस वर्क नहीं होता बिजनेस। ओके, सेकंड प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, वही गुड्स एंड सर्विसेज में डील करता है बिजनेस। ठीक है, द थर्ड इज सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन नीड्स। पूरी की पूरी डेफिनेशन को ही तुम देख सकते हो, यहाँ पे उतार रखा है। सेटिस्फाई ऑफ ह्यूमन नीड्स इन सोसाइटी, मतलब अगर तुमने ये डेफिनेशन याद कर ली 2 लाइन की तो तुम्हारे कैरेक्टरिस्टिक्स एंड फीचर्स अपने आप हो जाने हैं। सो फर्स्ट एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, सेकंड प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज, थर्ड सेल और एक्सचेंज ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज फॉर द सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन नीड्स। ठीक है, फोर्थ डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन अ रेगुलर बेसिस। नाउ ये थोड़ा सा हटके पॉइंट है। अगर तुम कभी कभी सेल करते हो, जैसे मान लो जैसे ये एग्जांपल यहाँ दे रखा है, आई हैव सोल्ड ओल्ड न्यूज़पेपर फॉर सम ऑफ 200, इज इट ए बिजनेस? नो। क्यों क्यों बिजनेस नहीं है? इट्स नॉट ए बिजनेस सिंस यू डू नॉट सेल न्यूज़पेपर डेली। अगर डेली के डेली वो न्यूज़पेपर बेचे वाइफ, तो हस्बैंड कहेगा कि हाँ ये बिजनेस है। सो डीलिंग इन गुड्स एंड सर्विसेज ऑन रेगुलर बेसिस बिजनेस का कैरेक्टरिस्टिक्स है। अगर तुम डेली वो काम कर रहे हो तो वो बिजनेस है, अदरवाइज वो बिजनेस नहीं है। ठीक है, नाउ फिफ्थ कैरेक्टर प्रॉफिट अर्निंग। प्रॉफिट के साथ हमेशा रिस्क होगा, एलिमेंट ऑफ रिस्क। अब यहाँ पे अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न रिस्क की वजह से आया है कि अगर रिस्क होगा तभी अनसर्टेनिटी है। अगर कोई चीज़ सर्टेन होगी कि हाँ हमें 10% का लॉस होना है, तो ये हमें मालूम है, इसमें कुछ रिस्क नहीं है, ये हम पहले से जो चीज़ पता होती है उसमें रिस्क हो ही नहीं सकता। तो इसी वजह से जब रिस्क है तभी अनसर्टेनिटी है। ठीक है, और अनसर्टेनिटी है तभी रिस्क है, और इन दोनों की वजह से ही प्रॉफिट है। ओके, सो ये तीनों चीज़ें तो कंबाइंड होती है हमेशा एक दूसरे से। नाउ कैरेक्टरिस्टिक्स मैं एक बार लाइन से दिखा देता हूँ। कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से हैं? इकोनॉमिक एक्टिविटी,
ठीक है, ये तुम लिख सकते हो। फिर उसके बाद प्रोडक्शन और प्रोक्योरमेंट ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज में डील करता है, देन सेटिस्फेक्शन ऑफ ह्यूमन नीड्स में डील करता है, देन रेगुलर बेसिस होना चाहिए इधर। फिर ये तीनों चीज़ें एक साथ आएंगी प्रॉफिट अर्निंग, अनसर्टेनिटी ऑफ रिटर्न और एलिमेंट ऑफ रिस्क। ओके, आई होप हमने ये दो अच्छे से कर ली, ह्यूमन एक्टिविटीज़, इकोनॉमिक और नॉन इकोनॉमिक एक्टिविटी, कॉन्सेप्ट एंड कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ बिजनेस। नाउ बात करते हैं बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट की। सिर्फ ये एक चार्ट करेंगे, इससे सब कुछ हो जाएगा हमारा। बिजनेस, प्रोफेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। बिजनेस का मतलब एन एंटरप्रेन्योर डिसीजन एंड अदर लीगल फॉर्मेलिटीज इफ नेसेसरी, ये इसका मोड ऑफ एस्टेब्लिशमेंट है। बिजनेस का मतलब हमने यहाँ पे पढ़ा है, business may be defined as an economic activity involving the purchase, production or sale of goods and services with the motive of earning profit by satisfying human needs in society। तुम जितनी बार इसको खुद से बोलोगे उतनी जल्दी याद होगा, पेपर में लिखा जाएगा। प्रोफेशन की अगर बात करें तो जितने भी डॉक्टर्स, लॉयर्स, चार्टर्ड अकाउंटेंट्स होते हैं उन सबको प्रोफेशन कहा जाता है, जो एक अच्छी खासी क्वालिफिकेशन लेके देन वो अपना काम करते हैं। ठीक है, एम्प्लॉयमेंट क्या होती है, जब कोई एक वर्कर मतलब पर्सन वर्क करता है किसी के अंडर में, उसे एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। ये तीनों बेसिक चीज़ें तुम वैसे कुछ समझ सकते हो। नाउ अब इन तीनों का डिफरेंस आ जाता है, बहुत बार होता है कि इन दोनों का डिफरेंस आ जाता है, इन दोनों का, इन तीनों का। सो हमें ये चीज़ें याद रखनी पड़ेंगी। ये अंदर का कंटेंट हम सबको पता होता है कि बिजनेस कैसा होता है, प्रोफेशन कैसा होता है और एम्प्लॉयमेंट कैसा होता है। इसको याद करने के लिए मेरे पास एक छोटा सा तरीका है कि देखो, सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम क्वालिफिकेशन लेते हैं। सबसे पहले हम पढ़ते हैं 11th 12th कंप्लीट करते हैं। हमारी क्वालिफिकेशन लेने के बाद हम डिसाइड करते हैं कि हम करेंगे क्या, मतलब कैसा काम करेंगे, हमारा नेचर ऑफ वर्क क्या होगा। कोई सिंगर बनेगा, कोई डॉक्टर बनेगा, और नेचर ऑफ वर्क क्या होगा। ठीक है, उसके बाद ये चूज़ कर लिया। और ये चूज़ हम करते कैसे हैं, हमारे मोटिव्स क्या क्या हैं, अकॉर्डिंग टू हमारे मोटिव कि हम क्या बनना चाहते हैं, उसके हिसाब से हम अपना काम चूज़ करते हैं। ओके, देन हम ये देखेंगे कि उस काम को कैसे हम स्टार्ट करेंगे, हाउ टू स्टार्ट। ठीक है, जो भी हमें करना है, कुछ भी करना हो, चाहे हमें अपना बिजनेस करना हो, चाहे कोई प्रोफेशन चूज़ करना हो, डॉक्टर बनना हो, हर चीज़। ठीक है, जिसे हम मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट भी कह सकते हैं, जैसे इसमें कह रखा है मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्वालिफिकेशंस कंप्लीट करेंगे हमारी, देन उसके बाद हम चूज़ करेंगे कि हमें कैसा काम करना है, नेचर ऑफ वर्क, और वो चूज़ कैसे, किस हिसाब से करेंगे, हमारे मोटिव के हिसाब से। और फिर हम चेक करेंगे कि हाउ टू स्टार्ट जो भी कर रहे हैं। फिर उसमें जो कैपिटल इन्वेस्ट होगा, ठीक है, उसको कंसीडर करेंगे कि कितना कैपिटल हमें लगाना पड़ेगा। चाहे फिर हम कुछ भी करना चाहते हैं, अगर हम सिंगर बनना चाहते हैं तो उसके लिए हम जो राइट करेंगे, फिर कंपोज करेंगे, उसमें कितने पैसे लग रहे हैं। अगर हम बिज़नेस करना चाहते हैं तो उसमें कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, जो भी है वो सब का सब कैलकुलेट करेंगे। और इन सब के बदले हम क्या चाहेंगे, रिवॉर्ड चाहेंगे। रिवॉर्ड मतलब अगर आप सिंगर हैं तो आपको, ठीक है, ग्रैमी वगैरह चाहिए होगा। अगर आप बिज़नेस कर रहे हैं तो आपको प्रॉफिट चाहिए होगा, एक बेहतर रिटर्न चाहिए होगा, रिवॉर्ड और रिटर्न जिसे कह सकते हैं। और ये रिवॉर्ड और रिटर्न मैं फिर कह रहा हूँ किस पे डिपेंडेंट है, रिस्क पे। तो रिस्क तो होना ही होना है। ठीक है, अब 1 2 3 4 5 6 7 चीज़ें याद रह गई, तो एक चीज़ याद रख लेना कि ये सारा किस तरह से होगा, कोड ऑफ कंडक्ट की तरीके से। मतलब एक प्रॉपर वे होगा, तुम्हारे पास कोड्स होंगे, कंडक्ट्स होंगे, रूल्स होंगे, रेगुलेशंस होंगे, रूल्स रेगुलेशंस हर जगह होंगे ही होंगे। ये सारा याद हो गया, ये सारा याद हो गया। क्वालिफिकेशन, नेचर ऑफ वर्क कहाँ है, नेचर ऑफ वर्क, मोटिव, द मोटिव, मेन ऑब्जेक्टिव, मोटिव, हाउ टू स्टार्ट, मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट, कैपिटल इन्वेस्टमेंट, रिवॉर्ड रिटर्न, रिस्क और कोड ऑफ कंडक्ट। ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट का मतलब ये है, यहाँ पे तुम ये याद करना चाहो करो, नहीं करना चाहते मत करो। यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ इंटरेस्ट का मतलब है कि क्या तुम अपना काम डेलीगेट कर सकते हो, किसी और को ट्रांसफ़र कर सकते हो। सोचो, एक प्रोफेशनल बंदा है, चार्टर्ड अकाउंटेंट या डॉक्टर है, तो क्या एक डॉक्टर का काम कोई और नॉर्मल बंदा कर सकता है? नहीं, एक प्रोफेशनल का काम एक प्रोफेशनल ही कर सकता है, तो वो अपना इंटरेस्ट ट्रांसफ़र नहीं कर सकता यहाँ से। एम्प्लॉयमेंट, सोचो कि ए है, उसने एक मतलब एम्प्लॉयर है बी, वर्कर है ए, इसको कोई काम सौंपा गया है, तो ये क्या अपना काम डेलीगेट कर सकता है? नहीं कर सकता। कब तक नहीं कर सकता? जब तक बी ना कहे। मतलब ये भी अपना इंटरेस्ट ट्रांसफ़र नहीं कर सकता। बट बिजनेसमैन अगर है तो वो बिजनेसमैन क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है, खुद होता है, वो ट्रांसफ़र कर सकता है। तो यहाँ पे ट्रांसफ़र पॉसिबल है, इन दोनों जगह नॉट पॉसिबल। ओके, तो इसको तुम याद करना चाहो तो कर सकते हो, अदरवाइज ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है जितने बाकी सारी की सारी ये डेफिनेशंस है। अब अगर हम याद करने का तरीका यहाँ से मिल गया, वीडियो रिवाइंड करके तुम दोबारा देख सकते हो।
बात करते हैं मोड ऑफ इस्टेब्लिशमेंट की, कि स्टार्ट कैसे करते हैं, बिजनेस कैसे स्टार्ट करते हैं। कुछ लीगल फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करते हैं जो जो नेसेसरी होती है, जैसे MOA AOA तुम आगे पढ़ोगे, ये सब नेसेसरी होता है बिजनेस के लिए, ठीक है। प्रोफेशन कैसे होता है, मेंबरशिप लेनी पड़ती है प्रोफेशनल बॉडी में। जैसे अगर तुम चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो तुम्हें ICAI के सारे एग्जाम्स क्लियर करने पड़ेंगे, और उसके बाद एग्जाम क्लियर करने के बाद मेंबरशिप भी लेनी पड़ेगी, और हर साल मेंबरशिप फीस भरनी पड़ती है। अगर तुम मेंबरशिप फीस नहीं भरोगे तो तुम्हारी मेंबरशिप कैंसिल हो जाएगी। हाँ, तो वो रिन्यू हो जाती है बट फीस भरने के बाद, ठीक है। एम्प्लॉयमेंट कैसे होगी, अपॉइंटमेंट लेटर जब मिलता है, मतलब एम्प्लॉयर कहेगा मैंने तुम्हें अपॉइंट किया, ये लो अपॉइंटमेंट लेटर, और या फिर सर्विस एग्रीमेंट, ठीक है। नेचर ऑफ वर्क, काम कैसा होता है, बिजनेस में क्या होता है, गुड्स एंड सर्विसेज टू द पब्लिक, प्रोविजन ऑफ गुड्स। अब प्रोविजन ऑफ गुड्स का मतलब है तुम या तो क्या कहते हैं ट्रेड कर रहे हो गुड्स एंड सर्विसेज में, ठीक है, या मैन्युफैक्चर कर रहे हो, कोई भी ऐसा काम जो गुड्स एंड सर्विसेज की प्रोविजन से रिलेटेड है, ठीक है, किसके लिए, टू द पब्लिक, वो बिजनेस में आएगा। प्रोफेशन में क्या होगा, रेंडरिंग पर्सनलाइज और एक्सपर्ट सर्विसेज, लॉयर अपने आप में एक्सपर्ट होते हैं, डॉक्टर एक्सपर्ट होते हैं, वो रेंडर करते हैं पर्सनलाइज्ड एक्सपर्ट सर्विसेज, खुद की पर्सनल, और इसमें कहते हैं ना कि निपुणता हासिल होती है उनको, वो वाली सर्विसेज प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। एम्प्लॉय क्या करता है, परफॉर्मिंग वर्क एज पर सर्विस कॉन्ट्रैक्ट और रूल्स ऑफ सर्विस, जो भी सर्विस का कॉन्ट्रैक्ट एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय के बीच हुआ है उस हिसाब से काम करता है। तो नेचर ऑफ वर्क हो गया। क्वालिफिकेशन बिजनेस में बिल्कुल नीचे होती है, तुमने देखा है 8वीं फेल करोड़पति बना, ये बना वो बना, ठीक है। प्रोफेशन में ICAI के लिए बहुत पढ़ना पड़ता है, लॉयर के लिए बहुत पढ़ना पड़ता है, डॉक्टर, मतलब प्रोफेशन में क्वालिफिकेशन चाहिए ही चाहिए, एम्प्लॉयमेंट में नहीं चाहिए। थोड़ी बहुत है, वो डिपेंड करता है कि तुम काम क्या कर रहे हो। अगर तुम्हें कहीं मान लो कोई एम्स हॉस्पिटल है, ठीक है, वहाँ MBBS डॉक्टर की रिक्वायरमेंट है, ठीक है, बट वो जाएगा तो एज एन एम्प्लॉय वहाँ पे काम करने, बट फिर भी उसे MBBS डिग्री होनी चाहिए। तो क्वालिफिकेशन एंड ट्रेनिंग एज प्रेस्क्राइब्ड बाय द एम्प्लॉयर, तो जो एम्प्लॉयर कहेगा उस हिसाब से ज़रूरत पड़ेगी। रिवॉर्ड और रिटर्न, प्रॉफिट मिलता है यहाँ पे प्रोफेशनल फीस मिलती है, और यहाँ पे सैलरी और वेजेस मिलती है। कैपिटल इन्वेस्टमेंट डिपेंड करता है, बिजनेस में बहुत ज़्यादा होती है ऑब्वियस सा है, पर हाँ ये ध्यान रखना कि हो सकता है चाय की दुकान खोल रहे हो तो प्रोफेशनल, जहाँ तुम एक CA बनने के लिए 4-5 लाख रुपए लगाते हो, चाय की दुकान 50-60 हज़ार में खुल जाए, तो ये कंपेयर नहीं कर सकते। बट हाँ, यहाँ पे कैपिटल इन्वेस्टमेंट होती है, यहाँ पे लिमिटेड होती है, और यहाँ पे कुछ भी नहीं होती। तुम जाओगे, अपॉइंटमेंट लेटर मिलेगा, दैट्स इट, 10 रुपये का काम होना है तुम्हारा। रिस्क बिजनेस में सबसे ज़्यादा होता है। प्रोफेशन में होता है कि हाँ मान लो तुम डॉक्टर बन गए और कल को लोग बीमार पड़ना ही बंद हो गया अचानक से, तुम स्किन स्पेशलिस्ट बने और एक ऐसी दवा आ चुकी है मार्केट में कि सारी स्किन की प्रॉब्लम सिर्फ उस एक दवा से खत्म हो सकती है। थोड़ा रिस्क तो होता है। एम्प्लॉयमेंट में बिल्कुल भी नहीं होता, तुम्हें फिक्स सैलरी मिलनी है, तो रिस्क हाई, नॉर्मल, नील, ठीक है। ट्रांसफर ऑफ इंटरेस्ट बता चुका हूँ। कोड ऑफ कंडक्ट, रूल्स एंड रेगुलेशंस, वही इसमें नो कोड ऑफ कंडक्ट, किसी ने कुछ रूल्स नहीं बनाए, अपने हिसाब से चलने हैं। हाँ, तुम इलीगल काम नहीं कर सकते, बट ऐसे कोई पर्टिकुलर रूल नहीं है कि ये एक बिजनेस इस तरीके से होना चाहिए या करना चाहिए किसी को। प्रोफेशनल कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं, ICAI CA को देती है, बार काउंसिल ऑफ इंडिया लॉयर्स को देता है, मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया डॉक्टर्स को देता है, कि हाँ इन कोड ऑफ कंडक्ट के हिसाब से तुम काम करोगे। और एम्प्लॉयमेंट में कोड ऑफ कंडक्ट या फिर जिसे हम कहें रूल्स एंड रेगुलेशंस क्या होते हैं, जो एम्प्लॉयर एम्प्लॉय को बताएगा। मेन ऑब्जेक्टिव या फिर मोटिव क्या होता है, प्रॉफिट मेकिंग, प्रोफेशन में सर्विस प्रोवाइड करना, और यहाँ अर्न इनकम बाय सेटिस्फाइंग द एम्प्लॉयर। ओके, दैट्स इट, खत्म ना। अब हमने क्या क्या कर लिया, हमने फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड खत्म कर लिया ना। फोर्थ फिफ्थ एंड सिक्स्थ नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करते हैं, ये ज़्यादा लंबी वीडियो बन जाएगी वरना।